हिंदुस्तान दे विच ते दुनिया दे वक्ख-वक्ख देशां दे विच साडा प्रोग्राम तारे आखते ने वेख रहे साडे सारे ही वीरां साडियां भैणां ते साडे बुजुर्गां नूं प्यार भरी नमस्कार। सो केतु दी गल करदे आ, लाल किताब दे विच केतु वी इक पाप ग्रह है जिहदा 6वां घर पक्का घर मन्निया जांदा है, 8वां 7वां 11वां घर इहदा मंदा घर कहा जांदा है। सो कुंडली दे तीजे 6वें 9वें 10वें ते 12वें घर नूं जिहड़ा केतु दा सब तों वधिया मन्निया जांदा है। सो 5वें 9वें ते 12वें घर नूं जिहड़ा इहदा उच्चता घर मन्निया जांदा है, इह जिहड़ा चंद्रमा मंगल नूं अपना शत्रु समझदा है केतु। सो शुक्र शनि नूं मित्र मंनदा ते सूरज बुध गुरु ते शनि दे नाल जिहड़ा संभाव रखदा है, गुरु दे नाल इहदा श्रेष्ठ फलदायक स्थिति होंदी है, सूरज दे नाल बहुत ज़्यादा माड़ा हो जाता है, शुक्र दे नाल शुभ ते मंगल दे नाल अशुभ नतीजा दिंदा है। सो केतु दा चौथे भाव दे विच होना मात्र ऋण यानी कि मां दा कर्जा होना दस्सिया है। सो यह कर्जा जातक नूं सारे तरीके नाल कमजोर बना दिंदा है। सूरज केतु, जदों सूरज दे नाल केतु दी युति यानी कि जोड़ी होंदी है, बहुत ही ज़्यादा माड़े परिणाम मिलते हैं। यात्रा दे विच तनहानी होंदी है, कष्ट होंदा है, संतान भाव जिहड़ा इंसान दा प्रभावित होंदा है, फिर यूरिन दे नाल संबंधित बीमारियां लगन लग जांदियां, जातक दी अपनियां आदतां भी खराब हो जांदियां। इहदी राहु चंद्र दी जोड़ी जदों होंदी है जन्म कुंडली दे विच तां बहुत ज़्यादा कष्टकारी होंदी है, लेकिन जे इह जोड़ी शुभ भावां दे विच होवे तां चंगा नतीजा भी दिंदा है। सो बुध दा दूजे भाव दे विच होना भी जिहड़ा है चंद्र राहु दी जोड़ी शुभ परिणाम देण वाली हो जांदी है। सो चंद्र केतु दी जोड़ी नूं भी अशुभ मन्निया गया है, इह व्यक्ति नूं बदनामी जमीन जायदाद दे मामलियां दे विच लड़ाई झगड़े लंबे समय तों चले आउण वाले रोग ते माड़े नतीजे जरूर दे दिंदे है। प्यारे दर्शको, ज्योतिष एक बिल्कुल पक्की ते कैलकुलेटेड साइंस है, ज्योतिष दे नाते बिल्कुल वहमां भरमां ना पाओ। ਵੱਖ-ਵੱਖ ਗ੍ਰਹਿਆਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਰੂਪ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਗ੍ਰਹਿ ਸਟਰੋਂਗ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਰੁੱਖ ਜ਼ਰੂਰ ਲਗਾਓ, ਅੱਖਾਂ ਦਾਨ ਕਰਨ ਦਾ ਸੰਕਲਪ ਲਓ, ਉਦੋਂ ਇਲਾਵਾ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਕੁੱਖਾਂ 'ਚ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹੋ, ਮਾਂ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰੋ, ਰੱਬ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦਰਜਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਬਾਪ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੋ, ਗੁਰੂ ਜਨਾਂ ਦੇ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲੋ। ਜੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਤਾਂ 101% ਸ਼ੋਰ ਗਰੰਟਿਡ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਤਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਠੀਕ ਹੋਣਗੇ। ਜੇ ਕਬਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ 10 ਗ੍ਰਾਮ ਤ੍ਰਿਫਲਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਰੜ, ਬਹੇੜਾ ਤੇ ਆਂਵਲੇ ਦਾ ਚੂਰਨ ਰੋਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ ਗਰਮ ਦੁੱਧ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਬਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਘਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਪੋਰਟੀਕੋ ਜਾਂ ਗਰਾਸ ਦੀ ਛੱਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੁੱਖ ਭਵਨ ਦੇ ਭੂਮੀ ਦੇ ਤਲ ਵਾਲੀ ਛੱਤ ਤੋਂ 1 ਜਾਂ 2 ਫੁੱਟ ਨੀਚੇ ਹੀ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਗਰਾਸ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਸਿਓਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਭਵਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਪੌੜੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੱਤ 'ਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਪੌੜੀਆਂ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸੰਭਵ ਹੋ ਸਕੇ ਦਕਸ਼ਣ ਪੱਛਮ ਜਾਂ ਦਕਸ਼ਣ ਪੱਛਮ ਖੇਤਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਨੈਤਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਵੈਸੇ ਹਰੇਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਭੂਮੀ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਦੇ ਆਕਾਰ, ਮੁਹਾਨੇ ਅਤੇ ਸੁਵਿਧਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਪੌੜੀਆਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉੱਤਰ ਪੂਰਵ ਯਾਨੀ ਕਿ ਈਸ਼ਾਨ ਜਾਂ ਬ੍ਰਹਮ ਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸ਼ਿਓਰ ਹੈ, ਘਰ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਪੱਖੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਚੰਗਾ ਬਣੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਸਤੂ ਦੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਚਨ ਗਲਤ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਟੋਇਲਟਸ ਗਲਤ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਮੰਦਰ ਗਲਤ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂਰਤੀਆਂ ਸਹੀ ਦਿਸ਼ਾ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੋਗਿਆ ਵਿਦਵਾਨ ਵਾਸਤੂ ਸ਼ਿਲਪੀ ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਇਆ ਤਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਟਾਈਮ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਾਰੋਬਾਰ 'ਚ ਮੰਦੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਸੁਖਮਿੰਦਰ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਡੇਲੀ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ, ਇਹ ਜੋ ਵੀ ਉਪਾਅ ਬਤਾਤੇ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਹੈ, ਔਰ ਇਨ੍ਹੀਂ ਕੇ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਸੁਖਮਿੰਦਰ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੋਜ਼ ਦੇਖਦਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੁਝਾਵ ਜੀਵਨ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਸੁਖਮਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਤੋਂ ਜਾਣਦਾ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜਿਸਟ ਹਨ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੱਸੇ ਰਸਤੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲ ਉੱਪਰ ਚੱਲ ਕੇ ਨੱਕ ਪਾਇਆ ਜੋ ਦੱਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਲਾਭ ਮਿਲਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਨੱਕ ਪਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਆਪਣੇ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਜੀਵਨ 'ਚ ਉਹ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕੋ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਤੋਂ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ। ਰੁਦਰਾਕਸ਼ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਾਮ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇ ਵਰਧਨ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ,
जिस भी किसी पुरुष के नपुंसकता के लक्षण हो उन्होंने 14 मुखी रुद्राक्ष का दाना जिहड़ा जल दे विच किस के रोज़ रात को अपने मस्तक के उत्ते लेप करना चाहिए जिस नाल उहदे विच काम शक्ति विकसित हो जाती है। जे किसी इस्त्री के ठंडापन आ गया तो रुद्राक्ष के 14 मुखी दाने नू पानी दे विच किस के उहदा लेप भी अपने मस्तक के उत्ते कर सकते हैं। कुछ दिनों दे विच उहदे विच भी काम शक्ति जिहड़ी जागण लग जाएगी। चमड़ी के रोग के बारे गल करते हैं। 5 मुखी रुद्राक्ष की भस्म ते काली गां दा सुक्या गोबर दोनों नूं ही गंगा जल दे विच मिला के जदों लगाने हैं तो हर तरीके का साडा चमड़ी का रोग दूर हो जाता है। रुद्राक्ष ज्यादा महंगे नहीं होंगे लेकिन बहुत ज्यादा पावरफुल होंगे। जिथे असी एक पासे हजारां लखां रुपया के स्टोन्स लैके उन्होंने यूज करते हैं तो उत्थे दूजे पासे कुछ सैकड़े रुपया के रुद्राक्ष सिद्ध किए तो असली जड़े हो सानू बहुत ज्यादा चमत्कारिक प्रभाव दिखा देंगे। जिस परिवार के व्यक्ति उदास रहते हो बिना किसी कारण जो थके रहन हमेशा बहस होंगी रहे वार वार लोग बीमार रहते हो सुन्नापन लगता होह योग मुंडे कुड़िया के संबंध जोड़े ना बन पा रहे होह के लिए सो परिवारिक मैंबरस का एक दूजे का विचार ना मिल पा रहा होई समस्यावान हो मतलब थोड़े घर के वास्तु दोष हैगा तुम प्रॉपरली जो नक्शा दिखा सकते हो या टेवा लैके आके मिल सकते हो। अज गल करते हैं जी हीरे की। हीरा जड़ा है शुक्र ग्रह का रतन होंगे। शुक्र की वजह के नाल व्यक्ति दे विच वासना फैशन कला आदि का जड़ा समावेश पाया जाता है। शुक्र कमजोर हो माड़े नतीजे मिलते हैं तो चंगा हो सारिया सुविधावान दिता है। सो कुंडली दे विच शुभ प्रभाव के नाल युक्त शुक्र जड़ा जीवन दे विच आनंद भर दिता है। यही माड़ी दृष्टि या माड़ी युति दे विच आ जाए तो माड़ा परिणाम देने लग जाता है। जे किसी व्यक्ति की कुंडली दे विच शुक्र कमजोर हैगा तो हीरा पा के उन्हें मजबूत किया जा सकता है। वैवाहिक जीवन दे विच खुशहाली लियाउण दे लई सुख साधना नूं वधाउण दे लई कला दे विच सफलता पाउण दे लई हीरा जड़ा बहुत वधिया हो सकता है। हीरा रतन नूं शुक्रवार दे दिन शुद्ध करके धारण किया जा सकता है। शुक्रवार की सुबह इनू धारण जरूर कर सकते हो। सो इहदे मंत्रां दे नाल जड़ा है इनू शुद्ध करना चाहिए सिद्ध करवाए हुए नूं फिर शुद्ध करके पाओ। सवेरे सवेरे धारण करो। शुक्र का मंत्र है ओम द्रां द्री द्रों सहि शुक्राय नमः जिन्हों 16,000 वारी जप करना उचित रहता है। रतन नूं फिर धारण कर सकते हैं। सो मंत्र नूं सुबह दे समय नहा धो के फिर तुसी जप के हीरे नूं पाओ। जब 16,000 मंत्र हो जाए तो शुक्रवार दे दिन इनू धारण कर लो। हीरा जड़ा हैगा इस रतन नूं जड़ा सोने दे लॉकेट या अंगूठी दे विच धारण करना चाहिए। इनू सज्जे हाथ की अनामिका उंगली दे विच या वड्डी फिंगर दे विच करो तो ज़्यादा रिजल्ट देगा। शुक्रवार वाले दिन धारण कर सकते हो। सो हीरा अजकल ज़्यादा महंगा नहीं सिर्फ 10,000 तो हीरा स्टार्ट हो जाता है। सो जो लोग हीरा नहीं पा सकते उप रतन पा सकते हैं जो सिर्फ 700 रुपये तो थानू मिल सकता है। मेष शनि के एरियस राशि वालों के लिए अज का दिन बहुत वधिया किस्मत के वड्डे वड्डे फैसले थोड़े हक के हो सकते हैं। वरिष्ठ शनि के टॉरस राशि वाले झूठी गवाही देने तो बचियो क्योंकि अज थानू प्रॉब्लम आ सकती है। मिथुन यानी जैमनी राशि वाले मन चाह वाहन अज तुसी खरीद सकते हो। करक यानी के कैंसर राशि वाले किस्मत का सितारा थोड़ा या थोड़ा ढिला रह सकता है। सिंह यानी कि लियो राशि वाले कंसंट्रेशन हर काम के बहुत ज्यादा बनेगी तो बहुत ज्यादा सफलता दाता थानू देगा। कन्ने यानी वर्गो राशि वाले अज कोई बहुत मजबूत थानू मित्र मिलेगा जिसकी मदद ना वड्डे वड्डे काम साकार हो सकते हैं। तुला यानी कि लिब्रा राशि वालों के लिए अज का दिन जड़ा जमीन जायदाद के नाल संबंधित मसलों के चंगा रहेगा। वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो राशि वाले जातकों के लिए जड़ा है भजदौड़ बनी रहेगी लेकिन फिर भी मेहमान अज थानू बहुत खुशी देंगे घर आके। तनु यानी सैजिटेरियस राशि वाले कोई बहुत पुराना दोस्त थानू मिलेगा पुरानिया यादा ताजिया हो सकती हैं। मकर यानी कैप्रीकॉन राशि वाले अज सफर के दौरान जेब का ख्याल रखन कट्टी जा सकती है। कुंभ यानी एक्वेरियस राशि वालों के लिए अज का दिन थोड़ा जहा टेंशन भरया रह सकता है। आखिर के मीन यानी कि पाइसिस राशि वाले अज थोड़ा वैवाहिक जीवन होर ज़्यादा मंगलमय रह सकता है। सो बड़े दर्शक पूछते हैं कि सुखमिंदर जी असं आप आके थानू मिलना चाहते हैं तकदीर का हाल जानना चाहते हैं रतन रुद्राक्ष लैके पाना चाहते हैं तो नाल नाल थानू टेवा भी दिखाना चाहते हैं तो वास्तु का विजिट भी करवाना चाहते हैं। प्यारे दर्शकों सारिया चीज़ों के लिए सब तो पहला तुसी टाइम ले सकते हो। साड़ा पता नोट कर लो ज्योतिषी सुखमिंदर 30G सराबा नगर लुधियाना पंजाब इंडिया। फोन नंबर 94170533 98-726-2533। साढ़े इस प्रोग्राम में तुसी फेसबुक के उत्ते यूट्यूब के उत्ते कैनेडियन टीवी चैनल झांझर टीवी के उत्ते भी देख सकते हो। कल फिर मिलांगे कल तक लई नमस्कार।